लड़ाई की जड़ हंसी, बीमारी की जड़ खांसी। मामला गोवर्धन थाने के अंतर्गत परिक्रमा मार्ग का है, जहां बुजुर्गों की कहावत लड़ाई की जड़ हंसी तथा बीमारी की जड़ खांसी सिद्ध होती हुई नजर आई। हम आपको बता दें कि दुकान मालिक तथा किराएदार के बीच में हंसी मजाक को लेकर हुए झगड़े में किराएदार ने दुकान मालिक के सर पर डंडा मारकर दुकान मालिक को लहूलुहान कर दिया, जिसकी शिकायत दुकान मालिक संजू ने अपनी दुकान के किराएदार ओम प्रकाश निवासी जतीपुरा के विरोध प्रार्थना पत्र देकर थाना गोवर्धन में मामला दर्ज कराया। क्या नाम है आपका? संजू। क्या घटना हुई है आपके साथ? कुछ नहीं भैया जी, मेरा एक किराएदार है। मैं नहाते हुए घर से निकला था, तिलक लगा के, तो मुझसे डायलॉग दे रहा था, नाम है तो मैं चूतिया तिलक करे पाजी। मैं तू मेरे से ऐसे क्यों बोल रहा है? इसी बात को मेरे विवाद हो गया। क्या नाम है उसका जिससे विवाद हुआ है? ओम प्रकाश। कहाँ का रहने वाला है वो? जतीपुरा। अच्छा, फिर क्या हुआ? थोड़ा बातचीत होते होते विवाद हो गया। विवाद होते उसने डंडा निकाल लिया, मेरे खोपड़ी में डंडा मार दिया। अच्छा, अभी आप यहाँ थाने में आए हो, आपने रिपोर्ट दर्ज कराई है इसकी? हाँ, रिपोर्ट दर्ज कराइए, डॉक्टरी के लिए भेज रहे हैं सर हमें। और कोई झगड़ा नहीं, उसके डॉक्टरी के बाद देखते हैं क्या होता है जिसका सर।